ये रमजानुल मुबारक इतना अच्छे मौसम में आया कितना बदबक वो इंसान जिसने इस रमजान को भी गफलत में गुजार दिया रोजे नहीं रखे गुजर तो गया और मैं एक ही बात करता रहा भाइयों क्या हो जाएगा बढ़िया, हद हाँ? रोजा हम क्यों नहीं रखते कि भूख नहीं बर्दाश्त होगी या प्यास नहीं बर्दाश्त होगी बड़ी हद क्या हो जाएगा रोजे की हालत में हमने रोजा रखा हुआ है नहीं बर्दाश्त हुआ क्या हो जाएगा सबसे आखिरी लास्ट स्टेज जो ये है बंदा मर जाएगा अगर कोई बंदा हालत रोज़ा में मर जाता तो इससे अच्छी और मौत क्या है इससे तो बड़ी बात ही कोई नहीं थी कि बंदा हालत रोज़ा में मर जाता लेकिन हमारे ईमान इतना कमज़ोर इतना लाचार हम कि हम दिहाड़ी करने के लिए पैसे कमाने के लिए राज से जो है ना मुंह फेर के बैठ गए जी बस कमाई करने जाना है दिहाड़ी करनी है मजदूरी करनी है तो भैया जो खाले के कायनात है जिसकी मजदूरी करता पता नहीं तुझे क्या क्या मिल जाता उसको तूने छोड़ दिया तो दुनियादार के पीछे भाग निकला इतना बाबरकत और मुक़दस रातें थी इसको तूने सो के गुजार दिया गाने फिल्में देख के गुजार दिया क्रिकेट खेल के गुजार दिया गली मोहल्ले में खड़े हो गुज़ार दिया गाली गलोच करते गुजार दिया खेल कूद में गुजार दिया क्या ये रमज़ान ये रमज़ान का महीना ऐसे गुजारने के लिए था इसमें हम खेल कूद में लगे रहते तो भाई और रबता अपने बंदे से बड़ा बड़ा प्यार करता है तो फरमाता है कि बंदे तो एक दफ़ा आता तो सही तो एक दफ़ा मांगता तो सही हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं राह दिखलाएँ किसको कोई राह रवे मंजिल ही नहीं रब की राहमत तो आवाज़ें लगाती रही कि वो बंदे उठ जा मांग ले अपने रब से जो मांगना है लेकिन हमें ज़रूरत ही नहीं थी हमें तो ज़रूरत है कुफार और मशरकिन के पास जाने की हमें तो ज़रूरत है आईएमएफ के पास जाने की वहाँ से लेने की जो खाले के कायनात है जिसके कब्ज़ कुदरत में सब कुछ है उससे मांगने की ज़रूरत नहीं है और ये मुसलमान है फिर ये मुसलमान हालात के रोने रोता भाइयों अभी भी वक्त है ये आखिरी लम्हात हैं ये बहुत ही अहम और कीमती लम्हात हैं अगर इसमें हम अपने रब को राज़ी कर लें तो क्या ही बात है लाहु अकबर ये गुनहगार बंदे रब तआला की रहमत पे आस और उम्मीद लगाए जिंदगी गुजार रहे हैं कोई ना रब तला माफ़ फरमा देगा रब तला माफ़ कर देगा